ये चादर के अंदर कौन है? हाँ मैं मालिक, हम लेटे हुए हैं यार। अबे क्यों ओढ़े हो यार? क्यों ओढ़े क्या मतलब मालिक, यार ठंडी लग रही है हमको। ठंडी लग रही है तो जैकेट वगैरह पहनो फिर। इतनी भी ठंडी नहीं लग रही है मालिक, बस एसी बंद कर दो। ये चादर के अंदर कौन है? हाँ मैं मालिक, हम लेटे हुए हैं यार। अबे क्यों ओढ़े हो यार? क्यों ओढ़े क्या मतलब मालिक, यार ठंडी लग रही है हमको। ठंडी लग रही है तो जैकेट वगैरह पहनो फिर। इतनी भी ठंडी नहीं लग रही है मालिक, बस एसी बंद कर दो। ये चादर के अंदर कौन है? हाँ मैं मालिक, हम लेटे हुए हैं यार। अबे क्यों ओढ़े हो यार? क्यों ओढ़े क्या मतलब मालिक, यार ठंडी लग रही है हमको। ठंडी लग रही